एन इंटरव्यू क्वेश्चन, द वन द द पॉइंट यू गो टू योर इंटरव्यू, द फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाई वाज द मार्केट डाउन यस्टरडे? या अभिषेक, गो. Yeah, so what I was reading was the market is basically down because of lot of earnings earnings whatever you call earnings degrowth that has come. Okay, many of the firms, including Jefferies, have rated lot of earning after lot of earnings they have rated downgraded a lot of securities. I think roughly about say more than 100 companies have been downgraded only by Jefferies. The count is somewhere around 126 from the Nifty 500 companies. So this comes because many of the companies which were reporting higher than expected margins over the last 2-3 quarters have shown reduction in margins now, even though the margins are not way below the general growth or inflation numbers in India. But if you see against their growth of 19-20% of EBITDA margins, they've reported 12-14%. Apart from that, major market driving companies have reported very poor earnings. One of the prime example is Asian Paints. They have reported very poor earnings, and along with that, I think. Yeah, so this is my take. That's why the market has been going down. Apart from that, inflation numbers which came yesterday were higher than expected. Even though the market growth is likely to be, GDP growth is likely to be retained at 7%, and CPI is not a concern. The major concern is that RBI wouldn't cut the rates now in December. That's what they're thinking. That's what they're anticipating. And even in February, they don't see the rates going down, because if rates go down, then inflation Got will it. again shoot up about 7-8%. Anyone else? Sir, I was reading Maruti Suzuki के No, no. The question chairperson. is no, no. Shrikant, the question is why is the market, why was the market down yesterday? So one of the reasons were the poor earnings that were shown by Apart the from anything, company. apart from Abhishek that I said, anything apart from Abhishek that you want to add? So the earning growth was there for only BFSI, and rest of the earning growth were very poor this quarter. And the China situation is still there. Like FIIs are moving their money from India to China. That issue is still there. Strengthening of dollar against rupee. The retail inflation, which has come हाँ yesterday about 6.2%, and हाँ there वो is अभिषेक ने no. बोल दिया ना. हाँ, गो अहेड. या गो अहेड, सॉरी. Yeah, and there is no hopes of rate cuts in December, so that may हाँ be वो the तो बोल reason. दिया ना अभिषेक ने. हाँ वो तो बोल दिया ना उसने. See guys, the same thing I was yesterday also talking in the class. Whenever I ask a question, no one reacts quickly. Now Abhishek did it. Why did Amog also okay started something? चलो FI selling कुछ तो बोला उसने. This kind of confidence is very important while in interviews, because I am looking कि interviews में जो हो रहा है काफी सारे बेसिक्स खराब है, इसको कुछ बात करने को ही नहीं आ रहा है. इट इज बिकॉज यू डोंट टॉक. कि मतलब ठीक है, तुमको चांस मिले ना मिले, बट व्हाई इज इन योर हैंड अप? तुमको पता है बट तुम बोलने को डर रहे हो, एक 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 बता रहे हो. कोरस, इफ यू गिव आंसर्स इन कोरस, इट इज नॉट गोना हेल्प यू इन इन्वेस्टमेंट बैंकिंग. इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में यू हैव टू प्रेजेंट, यू आर द वन रिस्पॉन्सिबल फॉर अ सिंगल वर्ड और सिंगल वर्ड रिटन. तुमने जो भी बात की है और जो भी बात लिख रहे हो, यू आर रिस्पॉन्सिबल कि इतना why are you not able to do that? And कुछ भी बोल रहे हो तो यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. तो अभी थोड़ी मैं तुमको कोई बोलने वाला हूँ कि तुम फेल हो गए, मैं तुमको क्लास से निकाल दूंगा, कि तुमको आ नहीं रहा है. यू डोंट इवन ट्राई टू आंसर इट. तो ऐसा क्विकली अगर क्वेश्चन पूछ लिया इंटरव्यू में, तुम इतना मॉडल बनाते हो, इतना फोरकास्टिंग करते हो, एक रीजन नहीं पता कि कल मार्केट क्यों गिरा तुमको, देन व्हाट इज द पॉइंट ऑफ डूइंग रिसर्च? है ना? एंड तुम शायद से तुमको पता भी होगा बट यू आर नॉट रेजिंग योर हैंड्स. मैंने अभी बोला कि जिस चीज को आता है हाथ ऊपर करो, किसी ने नहीं किया, कि अमोघ एंड अभिषेक ने किया. व्हाई इज इट दैट?
Yeah, I will tell you why is it because you guys are not reading. ये मुझे समझ रहा है because I am telling everyone to ना post on LinkedIn. तुम लोग कर नहीं रहे हो, तुम लिख ही नहीं रहे हो कुछ. सब नहीं, थोड़े नीचे बहुत लोग नहीं कर रहे हैं, काफी थोड़े बहुत ही कर रहे हैं, बट काफी उत्तरा लोग करते हैं. स्टेशन, सॉरी, जैसे नीचे उत्तरा स्टेशन अपने लेफ्ट में, अरे राइट। सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग यू नो. ओवरऑल इंडस्ट्री में यही, इंडस्ट्री क्या, स्टूडेंट्स में यही हो रहा है. फ्रेशर्स, इसके लिए तुम फ्रेशर्स कहलाते हो कि हम फ्रेशर है, हमको कुछ आ नहीं रहा है. सर, हम फ्रेशर्स है, हमको कोई खड़ा नहीं कर रहा है. जस्ट बिकॉज तुम कुछ बता ही नहीं रहे हो, इंटरव्यू में आएगा तब आंसर देंगे. ऐसा नहीं होता है. यू डोंट कॉन्ट्रीब्यूट इन द क्लास, यहाँ किसी का भी हाथ ऊपर नहीं है, कोई भी बात ही नहीं कर रहा है. मैं कितने बार बात करूँ, बिकॉज ही आई एम मोर फोकस ऑन गिविंग यू जॉब्स. मुझे तुमको वो फाइनेंशियल मॉडलिंग और वो रिसर्च रिपोर्ट सिखाना इतना इंटरेस्ट नहीं है जितना मुझे तुमको मार्केट सिखाने में. और उसके लिए इट इज नॉट वन वे कि मैं से बोलता जाऊँ और तुम सुनते जाओ. उससे क्लासेस चलते हैं वैसे बहुत सारे, यू कैन गो एंड सी द क्लासेस में क्या हालत है. लोग डालते हैं मॉडल्स बना के लिंक्डइन पे, डालते हैं तुम्हारे रिपोर्ट्स बनाते हैं, सब बोलते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन, गुड रिपोर्ट, ये वो. किसी को जॉब मिलता है क्या वो रिपोर्ट पे, वो इस पे, वो मॉडल पे नहीं मिलता है. उनको ही मिलता है जो एक्टिव होता है. बिकॉज वेन यू आंसर आई कैन हेल्प यू करेक्ट इट. अभी अभिषेक ने इतना बड़ा आंसर दिया. अभिषेक, आई विल से इट इज अ रॉन्ग आंसर. रॉन्ग एज इन तुम्हारा आंसर कभी इतना बड़ा नहीं होना चाहिए इंटरव्यू में. बिकॉज यहाँ पे ना, इफ आई टेल यू यू हैव नॉट गिवन एनी डेटा स्पेसिफिक. जो तुमने लास्ट में दिया कि सर इन्फ्लेशन बढ़ गया था 6.2%, जो तुमने आंसर दिया ना कि सेल्स ग्रोथ हुआ, प्रॉफिटेबिलिटी डिक्लाइन हुआ है कंपनी, वो कल थोड़ी हुआ है. मैंने क्या क्वेश्चन पूछा, कल क्या हुआ मार्केट में. तुमने मुझे हाँ रीजन दिया कि सर, मार्केट क्यों गिर रहा है. करेक्ट, ओके ओके, आंसर राइट था, बट तुम्हारा आंसर बहुत स्ट्रेच्ड आउट है. ओके इफ आई वॉन्ट टू ओके, डू इट प्रिसाइसली, यू नो, कल मार्केट क्यों गिरा, वॉट इज द रीजन. सर, देर आर टू डेटा विच केम आउट. सर, इन्फ्लेशन हैज इंक्रीज एट 6 पॉइंट लाइफ टाइम हाई. सॉरी, नॉट लाइफ, इट हैज इंक्रीज टू 6.2%, विच इज अबव द आरबीआई लेवल, एंड डॉलर हैज डिक्लाइंड टू इट्स लोएस्ट लाइफ टाइम लो एट 84.1. सो वॉट हैपन्स, इट विल बी क्रूड विल गेट एक्सपेंसिवर, इन्फ्लेशन इंक्रीजिंग, सो स्पेंडिंग पावर ऑफ द पीपल विल गेट विल डिक्लाइन. तो दैट वॉज द मेजर टू रीजन की मार्केट, जो डेटा बाहर आए थे, ये दो ओके ओके डेटा की वजह से मार्केट गिरा था. हाँ, ओके एफ आई सर, सी आई विल एल भी फ्रेम था इट, उसमें. आई विल फ्रेम इट दैट वे। हाँ वही तो, एफ आई सी भी था अमुक. देर वॉज अ पार्ट की एफ आई सेलिंग था, बट एफ आई का क्यों सेलिंग हुआ. एफ आई हैव सोल्ड बिकॉज यूएस, सीधर ही है, यूएस कल आया था लाइकली टू कट टैक्स रेट टू मेक यूएस मोर अट्रैक्टिव. ट्रम्प हैज डिसाइडेड टू रिड्यूस द टैक्स रेट ऑफ यूएस, सो ऑब्वियसली यूएस विल बिकम मोर अट्रैक्टिव फॉर एफ आई एस. दैट इज वाई एफ आई ने सेलिंग की है. दिस वर द थ्री ओनली रीजन दैट मार्केट वॉज डाउन यस्टरडे, जो मुझे समझ रहा है. माइट बी अदर थिंग्स, बट ये डेटा स्पेसिफिक मैं बात कर रहा हूँ. टैक्स रेट की बात की, टैक्स रेट डिक्लाइन हो रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ गया है और डॉलर डिक्लाइन हो गया. दिस आर द ओनली रीजन्स टू हैव. अभी ये सब क्या, मुझे मुझे पता चला, मेरे को पहले से पता था ये सब होने वाला है. नहीं ना, तो अदर्स कॉन्ट्रीब्यूट. इफ यू डोंट कॉन्ट्रीब्यूट कमिंग टू द क्लास अटेंडिंग, सिर्फ मेरा सुन के कुछ नहीं होने वाला. मैं कोई प्रवचन नहीं दे रहा हूँ कि तुमको बहुत अच्छा लगेगा मैं सुन के. इफ यू डोंट रिएक्ट टू थिंग्स एक्टिवली, यहाँ कि अरे आई वुड लाइक टू से समथिंग इन द न्यूज. मैं जब कॉलेज में था ना, टिल SY आई वॉज ऐसे ही कि लास्ट बेंचर था सिर्फ सुनने का, या फिर मिडल बेंचर, ना कभी फर्स्ट आया ना कभी लास्ट आया, बीच में रहने का हमेशा. तो मैं फेल भी नहीं होने का और मैं कभी फर्स्ट भी नहीं आने का. तो इसमें क्या होने का कि वो एवरेज ही रहता है लाइफ में, यू डोंट गो अबव एवरेज. देन व्हेन आई स्टार्टेड रीडिंग न्यूज़पेपर्स ना, मैं प्रोफेसर से बात करने लग गया, या प्रोफेसर खुद आके मेरे से बात करने, क्योंकि मैं क्लास में जाके वो इकोनॉमिक टाइम लेके बैठने का, यहाँ पे कोई भी अलग, कोई भी क्लास में ऐसा कोई नहीं करने का. TY में, TY BCom में, TY BCom के तुम स्टूडेंट्स देखो, नो वन डज दैट. आज भी मैं MBA कॉलेज में जाता हूँ ना, आई डोंट सी एनी वन हैविंग न्यूज पेपर्स. और अगर होता भी है ना, तो ऐसे थोड़े बहुत स्टूडेंट्स होते हैं कि सर आज देखा गया मार्केट में ये हुआ, आज सर मार्केट में ये गिरा. आते हैं स्टूडेंट्स थोड़े बहुत, बट इट इज हार्डली इवन, नॉट इवन 1% ऑफ द एंटायर MBA बैच दैट आई टीच. दैट आई कैन सी इन दिस क्लास. इसमें ये क्लास में अभिषेक ही बात करता है, एक अनिकेत करके है वही बात करता है, रेस्ट ऑल हार्डली कुछ बात करता है.
तो व्हाई इज इट दैट? एक सिंपल क्वेश्चन पूछा था, क्या हुआ कल मार्केट में? सर अभी हम उठे नहीं है, वी हैव नॉट रेड द न्यूज पेपर्स येट. कल इतना सारा चीज आ गया, ये ऑलरेडी न्यूज में आ गया है, तो आज सुबह से फ्रेम हो गया है. फाइन, सो आई वुड लाइक एवरी वन टू कॉन्ट्रीब्यूट. ना आई विल से कि तुम न्यूज ना वो सुबह उठते ना वैसे एक वॉइस नोट डाल देना ग्रुप पे. आई वॉन्ट टू हियर इट कि तुम लोग क्या बात कर रहे हो. अरे पेपर नहीं पढ़ना है, एनालिसिस करना है, कुछ प्रिसाइज आंसर्स देना है. डोंट हैव टू से बहुत बड़े बड़े वर्ड्स नहीं बताने हैं, प्रिसाइज आंसर्स. कि न्यूज बता रहे तो न्यूज में क्या हुआ, कि न्यूज में चार. एंड ऑलवेज द न्यूज शुड बी विद डेटा पॉइंट्स. डेटा पॉइंट्स दो या फिर कोई एनालिसिस दो. अगर डेटा पॉइंट भी नहीं है, कोई एनालिसिस भी नहीं है, तो तुम्हारा न्यूज की कुछ वैल्यू नहीं है. क्यों हुआ, लेट्स एग्जांपल, व्हाई वाज द मार्केट डाउन? तो योर, लेट्स, अगर तुम वॉइस नोट दे रहे हो तो सर व्हाई वाज मार्केट वाज डाउन यस्टरडे, बिकॉज ओके इन्फ्लेशन वाज, इन्फ्लेशन हैज इंक्रीज टू 6.2% एंड डॉलर हैज डिक्लाइन टू लाइफ टाइम लो ऑफ 84.4. दिस विल लीड टू डिक्लाइन इन, सॉरी, इन्फ्लेशन विल लीड टू डिक्रीजिंग इन परचेसिंग पावर एंड डॉलर विल लीड टू इंक्रीज इन आर क्रूड बिल. सो ऑब्वियसली दैट विल ऑल्सो लीड टू डिक्लाइन इन योर मार्जिन ऑफ क्रूड इकोनॉमी, क्रूड क्रूड कंपनी. मेजोरिटी ऑफ द इंडिया रन ऑन क्रूड. ये हो गया मेरा एनालिसिस. फिर इसमें अगर डॉलर डिक्लाइन हो गया तो मुझे लगता है कि, है ना, इफ डॉलर इज डिक्लाइनिंग इट मीन्स आईटी कंपनीज विल डू वेल, आईटी एंड फार्मा, और आई विल से एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज विल हैव अ गुड रन बिकॉज डॉलर हैज अगेन रीच टू लाइफ टाइम लो. इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा है, तो इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा है तो एफएमसीजी कंपनीज विल टेक अ हिट. जो हमको दिख रहे हैं रिजल्ट वैसे आ रहे हैं. एंड वही, टू यू नो, टू गेट दिस न्यूज इन लाइन. इसके अलावा मुझे क्या पता चला आज कि शो यू, ब्रिटानिया के सीईओ का आज इंटरव्यू था. क्या हाँ सर, कल कल बिजनेस अपडेट दिया था उस लोग ने, हुआ? कल ब्रिटानिया ने बिजनेस अपडेट दिया था फाइनली। अच्छा, नहीं आज एक आर्टिकल आया उसका, आर्टिकल भी आया। हाँ आर्टिकल करेक्ट, है ना, मैंने कहाँ आर्टिकल पे तो देखा था, देखा था इकोनॉमिक मैंने। टाइम्स में था, इकोनॉमिक टाइम्स में था. और सर आई थिंक कंट्रोल एफ करोगे मिल जाएगा। नहीं ये पेपर है तो इस पे नहीं होता अच्छा है इसमें कंट्रोल नहीं एफ. होता क्या? तो हाँ ज्यादा ही गिर गया सर ब्रिटानिया। हाँ हाँ तो ब्रिटानिया का आई थिंक, आई डोंट रिमेम्बर कहाँ पे आया है ब्रिटानिया का, आई थिंक ना, तो क्या था, आई विल से यू न्यूज पढ़ा ना किधर है, कहाँ पे तो आया था. ब्रिटानिया में द सीईओ ने क्या बोला है कि 1/3 ऑफ द अर्बन हेलो मालिया सर, एफएमसीजी को. हाँ ये रहा, फाइनेंशियल एक्सप्रेस पे। हाँ इधर इधर भी था, ये रहा ब्रिटानिया का है ना ये. हाँ ब्रिटानिया का है. हाँ उसने क्या बोला है कि वही सेम जो हम बात कर रहे हैं, अर्बन ग्रोथ इज डिक्लाइनिंग एंड रूरल ग्रोथ इज इंक्रीजिंग. अभी उसने रीजन भी एक दिया था वाई द अर्बन ग्रोथ इज डिक्लाइनिंग. किसी को पता व्हाई द अर्बन ग्रोथ इज, हम बात कर रहे हैं अर्बन इज डिक्लाइनिंग, डिक्लाइनिंग रीजन क्या है? सर, अर्बन में जो इनकम है लोगों का वो इन्फ्लेशन से कम रेट से बढ़ा है, जो लोअर हाँ मतलब लोअर क्लास और मिडिल क्लास का इनकम है। तो इन्फ्लेशन में इफ यू बी स्पेसिफिक, द रेंटल इनकम हैज इंक्रीज इन द मेट्रो सिटीज, दैट हैज लेड टू 20 आर. इसमें भी दिया है कि 22% फॉर्म्स, मतलब जो रेंटल इनकम या रेंट फॉर्म्स 22% ऑफ द ओवरऑल सीपीआई बास्केट. तो रेंटल इनकम हैज इंक्रीज. फिर सैलरीज हैव नॉट इंक्रीज एज पर द रेंटल इनकम, उसके रेंटल एक्सपेंस, सॉरी. एंड वही तुमने बोला, हाँ स्पेंडिंग हैज डिक्लाइन बिकॉज ऑफ दिस रीजन, स्पेंडिंग हैव डिक्लाइन. हाँ इंफ्लेशन इंक्रीज हुआ है, बट इंफ्लेशन मेजर क्या इंक्रीज हुआ है, इज द हाउस रेंट. और आज ही तुम देखोगे तो टोमेटो प्राइस, ऑनियन प्राइस हैव इंक्रीज 44%. पता नहीं कितने हो गए ऑनियन प्राइसेस. इट टोमेटो हैज का भी बढ़ इंक्रीज रहा है दैट ना सर? मच. क्या हुआ? टोमेटो का भी बढ़ रहा है। आई डोंट टोमेटो नो भी बढ़ रहा है, ब्रिटानिया का ऑनियन एक्सपोजर टोमेटो है क्या? पोटैटो हाँ बास्केट होता है, ऑनियन टोमेटो पोटैटो का बास्केट इज इंक्रीज बाय 44%. सो दिस हैज लेड टू यू नो डेंट इन द पॉकेट्स ऑफ इंडिविजुअल्स इन मेट्रो सिटीज. एंड सैलराइड इनकम का, सैलराइड लोगों का इनकम सिर्फ 6% से ही बढ़ा है, यानी इंक्रीमेंट सिर्फ 6% से हुआ है. एंड नॉन सैलराइड का तो 4.5% ही बढ़ा है, ये डेटा बता रहा है. एंड दैट हैज लेड टू डिक्लाइन इन द अर्बन डिमांड. हाँ एंड रूरल इज डूइंग स्ट्रॉन्ग, इधर भी इसने भी लिखा है रूरल इज ऑन द स्ट्रॉन्ग फुटिंग.
expect. Goods have increasing on rural India, where purchase behavior is largely linked to the farm out farm. तो ये महिंद्रा ने भी बोला था ट्रैक्टर्स की सेल्स सबसे इट इज द हाईएस्ट. ये हुआ है. वापस एफएमसीजी की बात आ रही है. इसमें इसने बोला है वी विल टेक अ 4 to 5% प्राइस हाइक. तो एज पर द हिस्ट्री जितना मुझे पता है जब जब प्राइस हाइक होता है तब तक इनके आई विल टेल यू हाउ डज दिस वर्क. एफएमसीजी में प्राइस ये हो रहा है कि इंफ्लेशन बढ़ रहा है तो क्वाइट ऑब्वियस वी विल सी एन इम्पैक्ट ऑन द रॉ मटेरियल कॉस्ट ऑफ एफएमसीजी कंपनीज. बट नाउ एफएमसीजी कंपनीज व्हेन इट इज डिक्लाइनिंग जब प्राइसिंग मतलब रॉ मटेरियल कॉस्ट डिक्लाइन हो रहे हैं तुमने देखा होगा एफएमसीजी हैजंट परफॉर्म फ्रॉम द लास्ट 6-8 मंथ्स. देखोगे तो उसका इंडेक्स ने परफॉर्म नहीं किया है. अभी ऑब्वियसली इन्फ्लेशन एट द हाई लेवल तो यहाँ पे आरबीआई विल डू समथिंग टू रिड्यूस द इन्फ्लेशन. प्रॉबली रेट कट नहीं होगा रेट हाइक होगा. करेक्ट. देर विल बी अ रेट हाइक प्रॉबली इन फेब या अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आता है. हाँ अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाता है गिव टू एग्जाम्पल्स. वन दैट सिंस अभी इन्फ्लेशन बढ़ गया है तो एफएमसीजी वाले प्राइस बढ़ाएंगे. लेते तुम्हारा बिस्किट का प्राइस एक ब्रिटानिया बिस्किट का प्राइस गुड डे का प्राइस 20 का 25 हो गया. ठीक है 10% से बढ़ा दिया 20% से टू ऑफसेट द इनपुट कॉस्ट. जब कमोडिटी प्राइस कम हो गए तो ऐसा लाइफ में कभी हुआ है क्या तुम्हारे ब्रिटानिया के बिस्किट का प्राइस कम हो गया. हुआ ऐसा कभी नो नहीं. सर, हाँ कभी ध्यान कैडबरी का प्राइस कभी कम हुआ है 10 रुपये मिलने का अभी 8 रुपये में मिलने लग गया. नहीं तो दिस इज हाउ द साइकिल वर्क. मतलब ये जितना मैंने देखा है आई डोंट नो आई कैन गो रॉन्ग इन दिस बट जितना मैंने देखा है ऐसा होता है कि जब जब प्राइस हाइक होता है क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है दे हैव द चांस कि गवर्नमेंट को बोलने को कि हम लोग एमआरपी बढ़ा देंगे. गवर्नमेंट ऑल्सो बोलता है ठीक है अभी सभी बढ़ा रहे तुम भी बढ़ाओ. ऑनियन के प्राइस बढ़ रहे इसके प्राइस बढ़ रहे तो इनपुट कॉस्ट ऑफसेट ऑफसेट करने को यू हैव टू इंक्रीज द प्राइस. हाँ नाउ वी हैव टू सी कि अर्बन डिमांड वापस कब आता है. रूलर तो आ ही रहा है तो जब अर्बन डिमांड वापस आएगा मतलब 25 रुपए का तुम गुड्डे तभी भी लोगे बट तभी मैरिको का या ब्रिटानिया का कॉस्ट विल बी मच लोअर क्योंकि तभी इन्फ्लेशन कूल ऑफ होगा. तो जब जब ये फेस होता है ना तब तब एफएमसीजी डस अ गुड मतलब बहुत अच्छा करता है ये फेज में. तो आई एम वही बेटिंग कि आई एम ट्रैकिंग दिस फ्रॉम आई विल से मार्च लास्ट जनवरी से मैं ट्रैक कर रहा हूँ. 11 महीना हो गया आई एम ट्रैकिंग दिस सेक्टर. क्या हो रहा है कॉन्फ्रेंस कॉल्स में क्या हो रहा है क्या बात कर रहे हैं पेपर में रोज क्या आ रहा है. ना ये होता है एनालिसिस दैट इज बाय यू नो वो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होता है. सी आई एम नॉट डूइंग अ जॉब. ठीक है आज भी मैं जाऊँ ना अगर आई वॉज अ फार्मा एनालिस्ट बट मैं एफएमसीजी की भी बात करना फिर भी मैं बात बात कर पाऊंगा. वाई बिकॉज आई एम ट्रैकिंग इट. भले मैं जॉबलेस हूँ आई थिंक आई एम नॉट डूइंग अ रिसर्च जॉब मैं कुछ अलग कर रहा हूँ बट मुझे ये सबका डेटा पता है क्या हो रहा है तुम्हारे सामने हर बार मैं बात करता रहता हूँ. तो दिस इज वॉट द रिक्रूटर्स वॉन्ट फ्रॉम यू कि भाई तू कर रहे हो कि नहीं ट्रैक कर रहे हैं कि नहीं कुछ. राइट एंड दैट्स व्हाट दैट्स इट. एनीवन एल्स सर सर. ऑल्सो कल ये मिंट में आया था कि जो इन्फ्लेशन है फूड इन्फ्लेशन वो जनवरी से बढ़ना चालू होता है और नवंबर दिसंबर से कम भी होता है। तो आई थिंक जब न्यू नवंबर सब्जी दिसंबर में वगैरह कम सब होगा तो वापस आएगा। जनवरी आएगा ना. हाँ सर, लेकिन मतलब इस टाइम पे नया फसल आता है तो इसीलिए न्यू क्रॉप्स आता है तो जो फूड इन्फ्लेशन वो कम है। हाँ वो अभी कोई क्रॉप खराब हुआ ना उसकी वजह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है. वो खरीफ क्रॉप एक्सेसिव रेन के वजह से खराब हो गए. दैट इज द रीजन ये दिया या फिर इसने लिखा है बिकॉज ऑफ एक्सेसिव रेन फॉल द खरीफ सीजन हैज लेड टू अ ह्यूज लॉसेस फॉर फार्मर्स. तो वो रीजन के वजह से ऑनियन प्राइस की वजह से बढ़ा है आज खरीफ क्रॉप्स खराब हो गए. एंड सर वन मोर थिंग फॉर द लोअर डिमांड फॉर एफएमसीजीज, लाइक मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स आर कंज्यूम्ड बाय लो एज वर्कर्स इन अर्बन एरियाज, बट लाइक देयर वेजेस आर नॉट इंक्रीज, दैट इज वाई हाँ वो बोला ना मैंने. हाँ वेजेस हैव नॉट इंक्रीज दैट इज द रीजन कि अर्बन डिमांड इज डिक्लाइनिंग. सर द ब्रिटानिया आर्टिकल दैट यू जस्ट सेड ना, यस्टरडे आई रेड द ब्रिटानिया आर्टिकल का रिजल्ट आया था क्वार्टर टू का, फॉर द वाईओआई रिजल्ट देखा मैंने इकोनॉमिक टाइम्स में। सो इन दैट फॉर द सितंबर वाईओ ईयर ऑन ईयर ग्रोथ द सेल्स हैव इंक्रीज्ड बाय 10%, हाउएवर द नेट प्रॉफिट हैज डिक्लाइंड बाय 5%।
सो उसमें रीजन यही था कि सेल्स जो इंक्रीज हुआ है ना, उन्होंने रिसेंटली रूरल एरियाज में प्राइसेस कम किए थे, जिसकी वजह से उनका वॉल्यूम ग्रोथ हुआ है काफी। हाउएवर द प्रॉफिट्स हैव रिड्यूस्ड, सो इट्स अराउंड आई गेस 10% सेल्स हैव गोन अप एंड 5% प्रॉफिटेबिलिटी कम हुआ है एज कम्पेयर टू लास्ट ईयर फॉर ब्रिटानिया। ओके ओके सो इट इज बिकॉज लोअरिंग प्राइसेस ना, इसके वजह से इनका प्रॉफिट कम हो रहेगा। हाँ, बट सेल्स इंक्रीज हुआ है और उनका ऑपरेटिंग मार्जिन का नंबर इट वाज हेल्दी, दे वर सेइंग इट वाज अराउंड ऑपरेटिंग मार्जिन नंबर वाज गुड बिकॉज़ द टॉप लाइन हैज गॉन अप विद अ सिग्निफिकेंट राइज। ओके सर, आई हैव अ क्विक बिजनेस अपडेट, आई विल बी वेरी वेरी क्विक, 2 मिनट ही लग जाएगा। सो आई एम ट्रैकिंग हॉस्पिटल सेक्टर फॉर क्वाइट लॉन्ग टाइम। सो अपार्ट फ्रॉम नारायण हॉस्पिटल स्टार्टेड ट्रैकिंग शैल्बी लिमिटेड। तो इसमें एक छोटा सा अपॉर्चुनिटी है बिकॉज दिस ईयर मॉनसून हैज बीन यू नो एक्सेस मॉनसून हैज बीन सीन इन राजस्थान एंड गुजरात, ड्यू टू विच कंपनीज कोर ऑपरेटिंग एरियाज ऑफ अहमदाबाद एंड राजस्थान हैज सीन लोअर देन एक्सपेक्टेड ग्रोथ। फ्लड के वजह से मेजर सर्जरी काउंट्स आर डाउन, लाइक फॉर एग्जाम्पल देर मेजर आर्थ्रोप्लास्टी विच इज यू नो जॉइंट सर्जरीज हैज सीन 8% डिक्लाइन, 17% डिक्लाइन ईयर ऑन ईयर, एंड न्यूरोलॉजी नेफ्रोलॉजी हैज सीन 8% डिक्लाइन ईयर ऑन ईयर। सो दिस हैज कॉन्ट्रीब्यूटेड टू एबिटा मार्जिन इरोजन फ्रॉम 23% टू 14% दिस क्वार्टर ईयर ऑन ईयर, आई एम सेइंग ऑल नंबर्स। सो व्हाट अपॉर्चुनिटी आई सी हियर इज दैट द कंपनी इज वेल प्लेस्ड विद यू नो हॉस्पिटल बेड्स एंड दे आर प्रेजेंस इन टीयर टू एंड थ्री सिटीज। इनिशियल कॉन कॉल से ये पता चल रहा है कि कंपनी इज यू नो कंपनी हैज सेड दैट दे विल बाउंस बैक इन Q3 एंड बट ओनली कंसर्न इज दैट अक्टूबर में इस बार दिवाली आ गया तो दे आर एक्सपेक्टिंग Q3 में एक थोड़ा सा इम्पैक्ट दिवाली का आएगा बिकॉज पीपल डोंट डू सर्जरीज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। सो दिस इज वन थिंग दे हैव सेड एंड यू नो ARPOB इज ऑल्सो सीन सॉफ्टर ग्रोथ ड्यू टू वट एवर फ्लड्स आई हैव सेड। The only risk in this shall be limited as of now, I see, is occupancy rate is just 49%, whereas you know industry average is around roughly 60 to 70%. But if you see industry numbers, I was also looking at Apollo hospitals, so we thoda you know they also see thoda kam results. So yeah, सॉरी सॉरी, नहीं तो एक मिनट मेरी आवाज आ रहा है सर, हाँ आवाज आ रहा है, हाँ कम आ रहा है। नहीं नहीं एक ना, नहीं मैं ये बोल रहा था वो पहले का सुना ना सर, वो बिजनेस अपडेट सुनाई दिया ना। हाँ, हाँ तो मैं वही सुना है बोल रहा था सुना कि है। इंडस्ट्री में अपोलो हॉस्पिटल ने भी रिपोर्ट किया है, ठीक है। उनके स्टैंड अलोन हॉस्पिटल फिगर्स आर गुड, बट देन दे कट देयर रेवेन्यू गाइडेंस फ्रॉम 100 to 150 bps टू 50 bps, सेइंग दैट यू नो दिस क्वार्टर पे उनको भी इम्पैक्ट आया है थोड़ा। सो देयर मेजर डिक्लाइन वॉज ई कॉमर्स बिजनेस। If you have heard about Apollo 24/7, हाँ तो उनका वो ई कॉमर्स बिजनेस में थोड़ा डिक्लाइन आया है, बट दिस इज ओके, दिस फाइन। आई मीन ये थोड़ा हेल्थ केयर से हॉस्पिटल सेक्टर में थोड़ा ये क्वार्टर हैज बीन यू नो टेपिड ग्रोथ हुआ है, बट उनका ये ई कॉमर्स से कितना शैल परसेंट आता है? हाँ बी ई कॉमर्स से। आई हैव टू सी सर, मेरे का एग्जैक्ट नंबर अभी याद नहीं है, बट रीजन आई एम आई से आस्किंग यू बिकॉज यू नो ये जब तुम न्यूज़ बोलते हो ना, तो मतलब अपडेट बोलते हो, तो द सेम टाइम तुमने अगर न्यूज़ पढ़ा होगा तो स्विगी क्विक कॉमर्स या स्विगी और ये इंस्टामार्ट वाले लिंकिट वाले आर कमिंग इन टू फार्मेसी एज वेल आई फॉर नो डिलीवरी फार्मेसी के साथ कुछ डील किया होगा। इन क्विक इन 15 मिनट्स। जैसे हम इंस्टामार्ट आ रहा है, दे आर ट्राइंग फॉर प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स टू बी यू नो कम इन 15 मिनट्स। या मैंने देखा सर, बट एक्चुअली कैसा है ना कि इफ यू वुड हैव रेड अबाउट फार्मेसी का डिक्लाइन ना, आइडियली बिकॉज ऑफ गवर्नमेंट रेगुलेशन, छोटे कंपनीज अभी इतने कर नहीं पा रहे बिकॉज रेगुलेशन बहुत ज्यादा है। बट या ये रेगुलेशन अभी देखने पड़ेंगे, मतलब इफ मोर प्लेयर्स एंटर इनटू दिस स्पेस में भी कुछ रेगुलेशन में ईज आउट हो। बट या मेरे को समझा, मैं देखता हूँ उसका परसेंटेज रेवेन्यू बिकॉज वो की रिस्क हो जाएगा अगर सब लोग एंटर कर रहे वही तो कंपनी के लिए। तो, बट ई ठीक है, सो कॉमर्स माई तो भूल ही जाओ, ऐसा है ई कॉमर्स करेक्ट। तो बिजनेस लाइन ही भूल जाओ हाँ ये, बिकॉज नहीं इफ मतलब मेरा स्विगी एंड फोकस, हाँ हाँ जोमेटो सर आ जाए करेक्ट इसमें तो कुछ नहीं, मतलब तो गया ही वो बिजनेस। करेक्ट, नहीं मेरा फोकस तो शायद भी में ही था, मैं थोड़ा और उसको मतलब नाउ अभी तो मतलब काइंड ऑफ वो क्या बोलते हैं इनिशिएटिंग कवरेज काइंड ऑफ चालू किया हूँ,
थोड़ा और मैं ओके पढ़ूंगा। देयर इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन इज रियली गुड, मतलब 50 50 स्लाइड्स का प्रेजेंटेशन है, ईच सेगमेंट का उन्होंने नंबर्स दिया है। ओके ओ ग्रेट तो आई विल सी। एंड दे हैव मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इन यूएस, कैलिफोर्निया, वो लोग इम्प्लांट मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं। तो ओके आई विल सी द नंबर्स। उसमें 90% का ग्रोथ हुआ है सर ये क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर। तो देखता हूँ, मैं उसका एक नोट बना रहा हूँ कॉन कॉल, और उसका आपको भेजता हूँ मैं। ओके थैंक यू। ठीक है। सो आई केम अक्रॉस वन मोर न्यूज अबाउट दिस एक्सपोर्ट का, बिकॉज ऑफ द रेड सी क्राइसिस है ना, वो ईरान इराक के वॉर की वजह से देर इज लॉट ऑफ अटैक्स ऑन द शिप्स गो पासिंग थ्रू द स्वेज कैनल। तो इंडियन कॉमर्स मिनिस्ट्री हैज टोल्ड अबाउट एयर कार्गो शिप। अभी इसमें तो कोई लेना देना है नहीं मार्केट से, ठीक है। वॉट आई फाउंड आउट इज लॉजिस्टिक का इसमें देर विल बी अ बिग इम्पैक्ट, कि बिकॉज जो जो लॉजिस्टिक पीपल इज गोइंग फ्रॉम एयर कार्गो, मतलब जो भी इसे जा रहे हैं, शिप से जा रहे हैं, दे विल प्रीफर एयर कार्गो। ऐसा कॉमन मिनिस्टर ने बोला है कि दे शुड प्रीफर एयर कार्गो, एंड स्पेसिफिकली कौन से प्रोडक्ट्स को, फार्मास्यूटिकल्स, टेक्सटाइल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड पेरिसेबल आइटम्स। ऑब्वियसली तुम गाड़ियाँ और वो सब एयर कार्गो नहीं कर सकते, बिकॉज एयर कार्गो हैज लिमिटेड कैपेसिटी, मतलब सिर्फ प्रोडक्ट्स लेके जाते हो। बट हियर व्हाट आई फाउंड इम्पॉर्टेंट वाइल रीडिंग दिस न्यूज इज इंडिया डिपेंड्स ऑन स्विस कैनल्स फॉर द ट्रेड विथ यूरोप, नॉर्थ अफ्रीका, अमेरिकास, विच टूगेदर कॉन्ट्रीब्यूट अराउंड 30% ऑफ द फॉरिन ट्रेड। तो मुझे ये नंबर मिला कि इंडिया का एक्सपोर्ट्स टू यूएस यूरोप, दो ही कॉन्टिनेंट हो गए उसमें, यूएस यूरोप इज अराउंड 430 बिलियन। बिलियन डॉलर्स लिख देता हूँ यहाँ सर पे, ये डॉलर डॉलर है? बिलियन, हाँ डॉलर है, 30 430 बिलियन डॉलर्स इन FY24। नाउ दिस इज द एक्सपोर्ट फिगर टू यूएस एंड यूरोप, विच इज 30%। तो टोटल एक्सपोर्ट्स इन द वर्ल्ड 40 डिवाइड बाय, मतलब इंडिया एक्सपोर्ट्स टोटल अबाउट 1400 बिलियन डॉलर्स ऑफ एक्सपोर्ट्स, एंड उसमें से एयर कार्गो इज इनसिग्निफिकेंट, विच इज एट 2 to 3%। शिपिंग कॉस्ट हैव रिजन ड्यू टू डिलेज एंड अटैक्स, वाइल द शेयर ऑफ एयर कार्गो इज इनसिग्निफिकेंट, दैट इज 2 to 3% ऑफ द इंडियन टोटल फ्रेट वॉल्यूम। तो मुझे पता चला कि आउट ऑफ दिस एयर कार्गो कॉन्ट्रीब्यूट्स हो गया, इट इज अराउंड, सॉरी, एयर कार्गो कॉन्ट्रीब्यूट 3% ले लेता है, which is approximate only, total exports के approximately $43 billion is air cargo, and this air cargo industry is expected to grow, air cargo industry is expected to grow at a size of 17 billion by 2028, growing at 5 to 6% from 2000। अच्छा ठीक है, तो इंडस्ट्री है, बट दिस आर द टोटल अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट्स। अच्छा ये इंडस्ट्री इज डिफरेंट फ्रॉम दिस अमाउंट, ये 43 बिलियन जो है वो प्रोडक्ट्स के प्राइस है, ठीक है, मतलब 143 रुपीज के प्रोडक्ट सेल हुए हैं और उसमें से 43 है, दिस इज द साइज, मतलब वो सेलिंग का साइज होता है, सेल्स का, एयर कार्गो के सेल्स का साइज है, तो दैट इज डिफरेंट, इसके लिए सर इतना वो कम है वो 43 वो अमाउंट, वॉल्यूम है क्या? वॉल्यूम हो गया। हाँ वो वॉल्यूम का मतलब वॉल्यूम इंटू जो प्राइस होता है ना, प्रोडक्ट का प्राइस हो गया, ओके मतलब सर, तो फोर्टी थ्री उसका रुपीज कितना के ग्रोथ था? प्रोडक्ट्स उसका कितना क्या ग्रोथ हुआ, था? 3%। नहीं वो 3% ऑफ द इंडस्ट्री लिखा है, उसका ग्रोथ नहीं ओके लिया है, ग्रोथ ओके यही हुआ ना, एयर कार्गो इंडस्ट्री मतलब सेल्स ऑफ द एयर कार्गो इंडस्ट्री, वो हो ओके गया। 5.65% कहता। हाँ ओके 5.6%। तो ठीक है। ये जस्ट मेक अ नोट ऑफ दिस, बिकॉज दिस इज इन द लॉजिस्टिक सेक्टर, अगर तुम फॉलो करते हो तो यू नीड टू फाइंड कि एयर कार्गो इंडस्ट्री कितने रेट पे ग्रो हो रहा है, तो तुम्हारे सेल्स कितने रेट पे ग्रो हो सकते हैं। ये नंबर्स मुझे सिर्फ इतना मिला कि इंडिया का टोटल एक्सपोर्ट इज अराउंड 1400 बिलियन, ये डेटा आज तक पता नहीं था, आज मुझे मिला, FY24 का डेटा क्या है। हम क्रॉस चेक कर सकते हैं टोटल एक्सपोर्ट डेटा फॉर कर सकते हैं टोटल एक्सपोर्ट, सर दिस इज हेल्पफुल फॉर केमिकल्स ऑल्सो। हाँ फॉर इंडिया प्रॉबली आना चाहिए। आया ना सर, क्या है वो 776? 776 है,
India will expect fiscal year hit significant, reaching approximate अच्छा सर, ये मेरे को लग रहा है सेल्स है ये, और 1433 शायद फिर आपका वो रहेगा, वॉल्यूम ऐसा कुछ रह सकता है। प्रॉब्लम. अभी यहाँ पे तो दिया है कि टोटल टोटल फॉरेन ट्रेड्स वर्थ 43 बिलियन इन FY24, मेनली इन कंटेनर हाँ सेक्टर. सर वो है ना उधर, हाँ समझ गया। तो 433 बिलियन जो है वो, आप चैट जीपीटी में जाओ, ये क्या नंबर है, 437 आपका कंबाइंड मर्चेंडाइज मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट। मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट. हाँ हाँ तो हाँ प्रॉब्लम होगा कुछ. वी जी हैव डोंट नो, बट यहाँ पे जो दिया है तो उससे तो मुझे ये समझता है कि अगर इफ दिस 30% होता है तो पूरे इंडिया का एक्सपोर्ट विल बी अराउंड 1400 बिलियन. हो सकता है चैट जीपीटी डजंट गिव यू द हाँ राइट सर, आंसर. कार्गो कार्गो से तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट ही होगा ना सर, उसमें सर्विस एक्सपोर्ट तो हाँ नहीं गिनेगा, तो 30% मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट का होगा। मर्चेंट बट एक्सपोर्ट. 776 का 30% 447 नहीं होता है। 776 नहीं, नहीं, मर्चेंडाइजेस 437। मर्चेंडाइज ही सो अप्रोक्सीमेट होगा ये 437 जो है ये अप्रोक्सीमेट है ना, रीचिंग अप्रोक्सीमेट 776. ओके, सो 30% ऑफ फोर इसमें थर्टी सर्विस सेवन भी है, दिया है ना, ये सिर्फ उसका ही वही तो कह रहा होगा हूँ सर, बेसिकली. हाँ सिर्फ सर्विस को मर्चेंडाइज डिडक्ट का ही करना दिया है पड़ेगा। प्रॉब्ली, और ये सिर्फ हम इसका ही बात कर रहे हैं, तीन का ही बात कर रहे हैं प्रॉब्ली यू कैन. बट यहाँ पे डेटा दिखा है, इस हिसाब से तो मुझे समझता है कि द फॉरेन ट्रेड इज अप्रोक्सीमेट 1400 बिलियन, मतलब इंडिया का एक्सपोर्ट इज अराउंड 1400 बिलियन. गूगल कर ओके लेते हैं इंडिया एक्सपोर्ट्स. सर, वो तो ट्रिलियन पार हो जाएगा। नहीं है सर, एक्सपोर्ट हाँ वो अलग हो जाएगा और FY24 वाया कंटेनर. वो कंटेनर का ही सिर्फ दिया ना, 776 ही इधर भी। सिक्स प्लेट. एक मिनट सर, मैं ढूंढता हूँ, क्योंकि ना सर गैलेक्सी ओवरऑल गैलेक्सी एक्सपोर्ट सेवन सेवेंटी सर्फेक्टेंट्स ने सिक्स अपने पीपीटी में दिया होगा, उनका मेजर एक्सपोर्ट रेवेन्यू है। एक मिनट मैं ढूंढ फाइंड इट. क्या है हूँ। जस्ट डबल चेक करना कि वो कितना है, 1400 आता है या नहीं. यहाँ पे जो देता है इट कॉन्ट मेक अप फॉर इन ऑफिस. अच्छा सॉरी ऑफिस टोटल ही नहीं, ये आई एम सो सॉरी, डिपेंड्स ऑन स्पेस व्हिच टुगेदर मेक अप 30% ऑफ इट्स टोटल वर्थ. ठीक है बराबर था 43 बिलियन. एक मिनट है सर, मैं पीपीटी देख रहा हूँ। एयर ट्रांजिट वॉल्यूम्स हैव इंक्रीज फ्रॉम दुबई 71%, 61. तो एयर इंडिगो इज ऑल्सो देयर इन टू एयर कार्गो. और भी सारे लॉजिस्टिक कंपनीज है बट इंडिगो इज द मजर मेजर वन इन टू एयर कार्गो. DHL है बट इट इज नॉट लिस्टेड. ब्लू डार्ट भी है आई गेस, आई एम नॉट श्योर, बट ब्लू डार्ट भी है. ब्लू डार्ट है, उनका खुद के फ्लाइट भी है, फेडेक्स भी है, फेडेक्स लिस्टेड नहीं है ना वो सर इंडिया में. लिस्टेड नहीं है सर। सर जस्ट चेक ऑन दिस डेटा, फिर जून मिलता है ट्वेंटी आपको. थ्री में इनका फिगर था एक्सपोर्ट का, मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स का था 34.32। ये मैंने गवर्नमेंट वेबसाइट पे देखा है, अभी 34 पॉइंट है तो काफी कम हो गया ना थर्टी बिलियन. फोर पॉइंट थ्री टू बिलियन दिया हुआ है इन्होंने, बट उसका सिर्फ अमाउंट लिखा हुआ है, वैल्यू बेस्ड, वॉल्यूम बेस्ड तो मेरे को नहीं दिख रहा अभी। सर ये मेरे ख्याल से ना ओवरऑल एक्सपोर्ट्स की बात होगी. मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट्स फेल टू 437 बिलियन. फाइन लेट्स फाइन. यहाँ पे 776 आ रहा है. हाँ तो मैं आपको ना कि शेयर कर रही हूँ, आप एक बार इसको देखिए, ये पूरा माशाल्लाह. गवर्नमेंट का ही है, वो हर ओके पब्लिश करते हैं हर कुछ टाइम में। ये भी पता देगा ना हमको. रेफरेंस वेबसाइट फॉर एक्सपोर्ट्स. फाइन यू कैन फाइंड दैट. जब भी हाँ टाइम मैंने होता है ग्रुप जस्ट में फाइंड शेयर इट. किया आपके साथ लिंक ग्रुप पे। ओके.
ये सिर्फ अप्रैल जून का ना। मतलब एक आइडिया लग जाएगा कि हम लोग का कहाँ पर है एक बार के लिए, उससे फिर हम टोटल नंबर निकाल सकते हैं अगर हमारे पास एक क्वार्टर का भी है। ठीक है फाइन, वो देख सकते हैं, यू कैन फाइंड आउट क्या है एग्जैक्टली स्पोर्ट्स में कितना है, बट हाँ अप्रोक्सीमेट अगर 30% वहां से आ रहा है एज पर द न्यूज, इट मीन्स दैट यू कैन मतलब 1400 मिलियन के एक्सपोर्ट्स होने ही चाहिए। 700-800 ही है, पता नहीं 1400 क्यों आ रहा है, ये एक शायद से उनका फिगर रॉन्ग होगा। एज पर दिस 30% है तो ये ओवरऑल एक्सपोर्ट्स भी इन पे तुम्हारे सर्विसेज भी इंक्लूडेड होंगे सर, यहाँ पे लिखा है मेनली इन कंटेनर सेक्टर। फाइन ओके गाइस, ओके सो विल स्टॉप ओवर हियर एंड राइट स्टार्ट राइटिंग अपडेटिंग ऑन लिंक्डइन एंड टैग मी, मुझे टैग करो वरना मुझे समझेगा नहीं तुम कुछ लिख रहे हो। गाइस थैंक यू। सर जस्ट आई एम नॉट श्योर, वो जो न्यूज था ना अभी जिसमें आपने बोला कि 30% का एक्सपोर्ट है, तो उधर लिखा हुआ है कि वो नॉर्थ अमेरिका कुछ कंट्री स्पेसिफिक लिखे हुए हैं उस स्विस कैनल से। सो ऐसा इंटरप्रिटेशन तो नहीं है कि कहीं जो 433 बिलियन का जो डॉलर का सेल है उसमें से 30% शेयर उन कंट्रीज में जा रहा है और बाकी का हाँ वही वो मुझे लगा मतलब वैसे, बट वैसा नहीं लिखा है वो लोग ने, मुझे भी पहले वही लगा कि वहां का 30% है, बट व्हाट दे हैव रिटन इज इंडिया डिपेंड्स ऑन स्विस कैनल फॉर अ ट्रेड व्हिच टुगेदर मेक अप अराउंड 30% ऑफ इट्स टोटल फॉरेन ट्रेड वर्थ। तो मेरे ख्याल से ये भी हो सकता है ऑफ इट्स टोटल फॉरेन ट्रेड, हाँ मतलब 433 बिलियन का जो उन्होंने हमने इंडिया का मर्चेंडाइज ट्रेड है हाँ, एक्सपोर्ट किया है जिसमें से थर्टी उसमें परसेंट इज फ्रॉम दिस, हाँ ये हो या सकता है बिकॉज दिस। दैट मैं नंबर इज वही तो मतलब कह रहा गिव्स था सर, वो क्या वो कह है रहे थे। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, सेवन हाँ मैंने सेवेंटी मैंने रॉन्ग सिक्स सर इंटरप्रेट वही कह किया रहा हाँ था कि टोटल एक्सपोर्ट वो है, ये मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है, मर्चेंडाइज सेवन टोटल हो गया एक्सपोर्ट ओके फोर थर्टी सॉरी सेवन मैंने सेवन से अभी सेवेंटी टोटल सिक्स के अराउंड। एक्सपोर्ट्स इज 430, आई डू इट रॉन्ग, उसमें से 30% यूएस और यूरोप से आता है, सो दैट विल कंट्रीब्यूट अराउंड 129 बिलियन। तो 129 में 10% एयर कार्गो से जाता है, सॉरी सॉरी 2-3% एयर कार्गो से जाता है, तो उल्टा ले दिया ना फिर पूछा। हाँ सॉरी आई रेड इट रॉन्ग, टोटल मिल गया कि 30% तो टोटल एक्सपोर्ट्स का फिगर भी मिल गया मुझे यहाँ पे, एंड मेजरली एक्सपोर्ट्स कहाँ पे तुम्हारे, तो यू कैन फाइंड ये एक्सपोर्ट डेटा कि ना एक्सपोर्ट कहाँ कहाँ पे, इंडिया के मेजर एक्सपोर्ट्स कहाँ कहाँ पे जाते हैं, तो दिस इज अ बिगर ना डेटा टू फाइंड, क्योंकि जैसे जैसे तुम्हारा ये यूएस स्ट्रांग होते जाएगा वैसे वैसे एक्सपोर्ट्स डेटा कितना 30% अप्रोक्सीमेट, वो यूएस यूरोप से 30% आता है, अफ्रीका भी आया इसमें नॉर्थ अफ्रीका, तो जब भी नॉर्थ सी में प्राइस क्राइसिस होगा वो साइड पे, तब तक 30% ऑफ द एक्सपोर्ट्स विल बी इंपैक्टेड, तो ये याद रखना कोई भी कंपनीज में 30% का एक्सपोर्ट हमेशा, तो अभी ऐसा कोई कंपनी है जो 100% यूएस है तो उसकी तो वाट ही लग गई है बिकॉज ऑफ द कंटेनर ये प्राइसिंग वैसे, एंड हु इज एंजॉइंग इन दिस इज द लॉजिस्टिक कंपनी, वो उसमें उनकी मजा हो रही है अभी काफी ज्यादा। ओके गाइस यस सी यू, हैव अ नाइस डे, सी यू टुमारो, बाय, थैंक यू सर। थैंक यू।